जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। अपील के तथ्यों के अनुसार अपीलार्थी देश अभियुक्त द्वारा एक अन्य सहदेश अभियुक्त की सहायता और दुष्प्रेरण से एक मोटरसाइकिल पर सवार होकर डॉक्टर जयदीप पटेल नामक व्यक्ति कोष्ठक विपदाग्रस्त कोष्ठक पर उस समय जब वह उसके ड्राइवर कोष्ठक शिकायतकर्ता कोष्ठक द्वारा चलाई जा रही अपनी कार से अपने निवास से अपनी प्रयोगशाला जा रहा था, अत्यंत निकट से उसे गोली मारकर हत्या का प्रयत्न करने के लिए भारतीय दंड संहिता की धारा 307/114 के 7-7 आयुध अधिनियम और बम्बई पुलिस अधिनियम के अधीन दोष सिद्ध और दंडाधिष्ट किया गया था। एक अन्य तीसरे अभियुक्त को दोष मुक्त कर दिया गया था। अभियुक्त द्वारा विचारण न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की गई। राज्य ने भी दंडादेश में वृद्धि करने के लिए अपील फाइल की। उच्च न्यायालय में विचारण न्यायालय द्वारा पारित दोष सिद्धि की पुष्टि की, किंतु भारतीय दंड संहिता की धारा 307/114 के अधीन 6 वर्ष के दंडादेश को बढ़ाकर 7 वर्ष कर दिया। अभियुक्त द्वारा उच्च न्यायालय के निर्णय से व्यथित होकर उच्चतम न्यायालय में अपील फाइल की गई। राज्य द्वारा भी अपील फाइल की गई। पैराचेंज। साक्षियों के अभिसाक्ष्यों और अविलंब के लिए गए दस्तावेजों से इस बात में तनिक भी संदेह नहीं किया जा सकता है
कि विपदाग्रस्त को तारीख 3 दिसंबर 2002 को लगभग 4:45 बजे गैलेक्सी सिनेमा के निकट उस समय गोली मारी गई थी जब वह अपने ड्राइवर शिकायतकर्ता द्वारा चलाई जा रही अपनी इंडिका कार में अपने घर से अपनी रोग विज्ञान प्रयोगशाला जा रहा था। विराम। शिकायतकर्ता कोष्टक अभिसा 8 कोष्टक और विपदाग्रस्त कोष्टक अभिसा 12 कोष्टक दोनों ने यह अभिसाक्ष्य दिया कि जब उक्त कार गैलेक्सी सिनेमा के निकट स्पीड ब्रेकर पार करने के लिए धीमी हुई तो एक मोटरसाइकिल जो कार का पीछा कर रही थी बाईं तरफ आकर रुकी और पीछे बैठे व्यक्ति ने पिस्तौल निकाली तथा अत्यंत निकट से विपदाग्रस्त कोष्टक अभिसा 12 कोष्टक को गोली मार दी और भाग गए। विराम। शिकायतकर्ता और विपदाग्रस्त दोनों ने प्रत्यक्षदर्शी साक्षियों के रूप में अपीलार्थी की शनाख्त की थी। विराम। सेशन न्यायालय के निर्णय और आदेश से जिसकी उच्च न्यायालय द्वारा सम्यक रूप से अभिपुष्टि की गई थी यह प्रतीत होता है कि अपीलार्थी की शनाख्त पंचसाक्षी कोष्टक अभिसा 10 कोष्टक के अतिरिक्त विपदाग्रस्त कोष्टक अभिसा 12 कोष्टक और शिकायतकर्ता कोष्टक अभिसा 8 कोष्टक दोनों द्वारा की गई थी। विराम। जो भी स्थिति हो क्षतिग्रस्त विपदाग्रस्त का परिसाक्ष्य दोष सिद्धि के लिए पर्याप्त है। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।